Can I start now? Yes, sir, you can start. The next topic is differential. Yesterday we were talking about tangent plane approximation. How we can find a tangent plane approximation for a function of two variables, or it is also called linearization. How we can linearize a function of two variables. Next concept we have differential. So differential concept we can also use to find changes in the value of the function. For the function of one variable, you know, I am just recalling, okay, if you want to see the change, suppose if f, what is the f will be changed, if s is changing from x to a plus delta x, suppose, then you want to see what is the change in the value of f. So one way is finding del f is how much f of a plus delta x minus f, you know? It is to the called true change. It's come true change here. And this change I can also write in terms of differential. I can write df is equal to f dash a and delta x. This is also change. You find dy by dx is equal to f dash a. So this is called change in terms of differential. Df is the change. This is true change. This is your differential change. And which we find the increment theorem. So you saw that we find the difference of this. And then we got the increment theorem. So this concept I can expand for finding the change in the value of f, where f is a function of two variables. Suppose you have a function of two variables, z is equal to fxy, and the point x and y, they are changing to some x plus del x, x naught, y naught, le le initial points, aapke x naught, y naught hai, and they are changing to a new x naught plus del x and y naught plus del y. Na? Means you have moved from some point here and you just moved slightly somewhere here. So ye aapka new point. Suppose it is P, it is Q. It is your P, it is Q. So I want to change what will be the change in the value of f. So one way, the true change you can find del f. So del f will be what? X naught plus del x, y naught plus del y minus f x naught power y naught. One change will be this true change, or by using the linearization concept, because you know, okay, you can write a function at the neighborhood of x naught, y naught is l is can be approximated to f. So if l can be approximated to f, I can approximate this del l also. Del l will be approximating to del f. L gaya tha, it was your tangent plane equation. F is your function jo given hota hai. So I can approximate del l also. So if you will approximate del l, so del l ki value kya hogi? Del l will become your l of x naught plus del x, comma y naught plus del y minus f x naught, sorry, minus l x naught comma y naught, because you are solving del l. So when you will put the value of l, l ki value wahi jo humne kal batayi thi. What was your l? Yaad hai kisi ko? F x naught y naught plus f x f y f x f x f naught. Yes, x minus x naught plus f y naught y minus y naught. Yes. So when you put this value in this value and you will find a difference, it will be coming. After solving, it will be coming. Because it is approximated to this, it will be coming f x x naught y naught del x plus f y x naught y naught. There, this should be this.
हम क्या कह रहे हैं डेल एल शुड बी अप्रोक्सीमेटेड टू डेल एफ, और डेल एफ क्या है आपका, दिस इज योर डेल एफ, सो आई कैन राइट दिस अप्रोक्सीमेटेड टू दिस फंक्शन. So now, here, because this del x and del y, they are a small quantity, this I can represent by dx and dy. This dx and dy, you know, these are differentials. The differentials dx and dy. देखो del x तो मतलब क्या हुआ, del x means final minus initial. और dx क्या है, dx is also change but it is in terms of differential, because sometimes it is easy to find dx but complicated to find del x. अगर बहुत complicated function है तो उसकी value आप यहाँ रखें फिर solve करें, है ना. तो what we do sometimes we use this dx और dy concept differential. इसलिए मैंने यहाँ लिखा ये true change है और ये आपका differential change, it is called change in terms of differential. इसमें एरर रहती है, इट इज नॉट अप्रोक्सीमेटली, देयर विल बी सम एरर, एरर विल बी व्हाट, डेल एफ माइनस डीएफ. सो इफ वी चेंज दिस डेल एक्स बाय डीएक्स एंड डेल वाई बाय डीवाई, सो इट विल गिव यू द डिफरेंशियल चेंज इन द वैल्यू ऑफ द फंक्शन. सो व्हाट विल बी दैट फंक्शन वैल्यू, सो इफ वी मूव from x naught y naught to a new point x naught plus dx y naught plus dy, then na nearby ke liye bahut zyada badi distance jayenge to nahi, nearby distance mein aapka dx dy will be approximately direct del y nearby, then the change in f, this will be I can write by df, differential of f is equal to fx x naught y naught dx plus fy x naught y naught dy. Okay, so in this way I can find the change of value of So here, this is called the total differential. ये क्या है, ये total differential of f. It is the total differential of f. df होता है total differential. एक कॉलम करते हैं इस पे, देखिए कॉलम. Page 797 problem है. Suppose that a cylindrical cane. Cylindrical cane is designed to have a radius of 1 inch and parameters is aapke inch mein de rakhe and a height of 5 inch. But that the radius and height are off by the amount and dr is equal to 0.03 and dh is equal to minus 0.1, then estimate the
estimate the resulting absolute change. Resulting absolute change in the volume of the cave. बताइए प्रॉब्लम समझ में आई भाई? यस सर, यस सर, यस सर. बताओ कैसे करें, हाउ टू स्टार्ट, व्हाट आर द मेथड्स? इसके और मेथड्स भी हो सकते हैं, कोई बताइए क्या क्या मेथड्स पॉसिबल है. यू हैव अ सिलेंड्रिकल केन, रेडियस 1 inch एंड हाइट 5 inch. अब उसमें क्या क्या रेडियस हाइट में कुछ हमने चेंज करा, डी आर उसकी ऑफ बाई द अमाउंट प्लस 0.3, यानी कि डी आर जो है वो स्मॉल चेंज किया है, कोई साइन नहीं है, इसका मतलब प्लस है यहाँ पे, है ना. डी आर तो हमने थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया. सबसे पहले वॉल्यूम का फॉर्मूला लिख लेंगे, बी इक्वल्स टू पाई आर स्क्वायर, वॉल्यूम का फॉर्मूला करके हाँ रेडियस के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे. देखो हमें मालूम है कि वॉल्यूम, वी कैन ट्रीट वॉल्यूम एज अ फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल्स आर एंड एच, बिकॉज वी इज डिपेंडिंग ऑन रेडियस एंड एच हाइट, है ना. तो वी कैन बी ट्रीटेड एज अ फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल्स, वी इज अ फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल्स आर एच, ना, बिकॉज वी नो वी इज व्हाट, पाई आर स्क्वायर एच फॉर सिलेंडर, फॉर अ सिलेंडर. So it's a function of R and H, because R is also independent, H is independent variable. So here we want to find absolute change in the value or volume of the cane. Yani ki V mein kya change hoga? So I want to find what is dV. And I'm using the concept of differential now. So dV will be what? You know kya formula hai na? Aapko jo del V, actually to वैसे तो आपका del V जो था वो true change जो है फाइनल माइनस ओरिजिनल, है ना. वन वे टू फाइंडिंग डेल वी इज व्हाट, इसका आप पहले निकालें न्यू बॉडी का वॉल्यूम. न्यू बॉडी का वॉल्यूम क्या होगा, रेडियस न्यू क्या बन जाएगी, 1.03 1 inch, 1.0 एंड हाइट विल बी व्हाट, 4.99. तो इसका वॉल्यूम निकालें आप वी टू, और वी वन निकालें ओरिजिनल, है ना, उसे माइनस, उसे माइनस माइनस करें जो आपका स्कूल वाला फॉर्मूला था कि साहब नाउ डेल वी वी टू माइनस वी वन, है ना, ये हो जाएगा वी टू माइनस वी वन. बट आई एम नॉट गोइंग टू यूज दिस क्लासिक और ट्रेडिशनल वे, आई वॉन्ट टू यूज द कंसेप्ट ऑफ डिफरेंशियल, क्योंकि यहाँ पर हो सकता है कि ईजी कैलकुलेशन हो, लेकिन ये कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन होता है तो वहाँ पर वी टू वी वन निकाल के डिफरेंस निकालना इट्स नॉट एन ईजी टास्क समटाइम. तो आई वॉन्ट टू यूज दिस डिफरेंशियल, तो इसलिए मैं यहाँ पर ये जो साइन इट इज नॉट इक्वल इट इज इक्विवेलेंट, है ना, अप्रोक्सीमेटेड टू. तो डेल्टा वी को आई कैन अप्रोक्सीमेट टू डी वी. आप चाहे तो चेक कर सकते हैं कि ट्रू वैल्यू कितनी आ रही है और डी वी से कितना आ रहा है. तो डी वी से हम जब लगाएंगे तो आई विल यूज दिस फॉर्मूला एफ एक्स डी एक्स एफ वाई डी वाई, है ना. तो आई विल फाइंड वी आर, यहाँ पर एफ एक्स का मतलब है वी का फंक्शन है, तो वी आर एट द पॉइंट आर नॉट एस नॉट इनिशियल पॉइंट आपके, है ना, और डी आर एफ एक्स डी एक्स प्लस एफ वाई, एफ वाई का मतलब वी एच आर नॉट एच नॉट एंड डी एच होता है, इट विल गिव यू डी वी. नाउ वी आर इज यू नो हाउ मच, टू पाई आर आर नॉट एच नॉट लिख दे रहा हूँ मैं यहाँ पे, है ना, डी आर प्लस वी एच मीन्स विद रेस्पेक्ट टू एच, तो पाई आर नॉट स्क्वायर डी एच. And now you put, can put the value 2 pi, R naught is how much? The initial value, yeah? 1, H naught is initial value, how much? H naught is how much? 5. And what is DR? DR given to you, 0.03. 0.03. Plus pi R square, R naught square means 1 square and DH is given minus sign. So you have to put with minus sign. Keep in mind, minus 0.1. Okay.
Now you can solve it. How much? 2 5s are 10. Or 10 say 0.03. So 0.3 pi. And minus 0.1. 0.2 pi answer. Yeah. 0.2 pi. If you solve it, you can solve pi ki value 22 by 7. Approximately 0.63 inch cube. Okay. Yeah. इसको आप चाहे तो इस फॉर्मूले से जो निकाला होगा वैल्यू चेक करेंगे तो यू कैन सी के स्लाइटली हो सकता है एरर आ रहा हो उसमें पॉइंट्स में कुछ. तो बाय यूजिंग डिफरेंशियल कांसेप्ट आई कैन आल्सो फाइंड दिस थिंग, है ना. दिस प्रॉब्लम दिस अ वेरी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम, आप सॉल्व कर सकते हैं डायरेक्ट इससे. सपोज यू आर वर्किंग इन सम कंपनी, कंपनी में यू कैन फाइंड दिस टास्क. आप कोई कोका कोला या पेप्सी कंपनी है जो केन्स बनाती है, वहाँ पे अगर आपसे टास्क पूछी जाए कि केन है जिसका वॉल्यूम ये है, अगर हम उसकी रेडियस रिड्यूस कर दें और हाइट बढ़ा दें, या हाइट रिड्यूस कर दें और रेडियस बढ़ा दें, तो उससे कितना जो है उसका वॉल्यूम हो जाएगा, है ना. कितनी आपके पास जो है उसका ड्रिंक जो है आप सेव कर सकते हैं या बढ़ा सकते हैं बाई चेंजिंग द डायमेंशन. ये सब प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हैं आपकी when you are working some practical field. तो एक प्रॉब्लम थी इसमें, एग्जाम पे रेट है आपने आप देखिएगा उसको, पेज नंबर 797. आई एम लीविंग इट फॉर यू. तो इसमें तो यू हैव ओनली दिस थिंग्स इन दी कंसेप्ट स्कोप. आई कैन एक्सपेंड फॉर फंक्शन ऑफ थ्री वेरिएबल्स आल्सो. यही कंसेप्ट As it is, will be expanding for function of three variables. वहाँ पर linearization का concept आपका क्या हो जाएगा? Lx, y, z will become fx, p naught. How much? X minus x naught plus fy, p naught, fy minus y naught plus fz, p naught, z minus z naught. है ना? इसी को extend कर सकते हैं बेटे. Then we have exercise 14.6. इस पे आपके प्रॉब्लम 11 प्रॉब्लम है. फाइंड एंड इक्वेशन, फाइंड एंड इक्वेशन फॉर द प्लेन, फॉर द प्लेन दैट इज टेंजेंट टू द सरफेस z is equal to under root y minus x at the point 1, 2, 1. क्या करेंगे भाई? How to find? क्या निकालना है यहाँ पे? सर प्लेन की इक्वेशन निकालनी है. कौन से प्लेन की? कोई भी प्लेन की सर? टेंजेंट प्लेन की. टेंजेंट प्लेन की क्या करें? व्हाट इज द इक्वेशन ऑफ टेंजेंट प्लेन सर? एफ एक्स एक्स माइनस एक्स नॉट प्लस एफ वाई वाई माइनस वाई नॉट. और बस इतना ही सर? एफ जेड जेड माइनस जेड नॉट सर. fz z minus z naught is equal to 0. सबसे पहला टॉपिक तो यही कराया था, क्वेश्चन ऑफ टेंजेंट प्लेन. क्यों भाई? fx x minus x naught plus fy y minus y naught. लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें एक्सप्लिसिट फॉर्म में, तो यू कैन अप्लाई द फॉर्मूला एक्सप्लिसिट फॉर्मूला आल्सो. क्या था एक्सप्लिसिट फॉर्मूला? यहाँ पे z is equal to root y minus, it is your explicit form. The formula was fx x p naught y naught p naught, है ना. ये p naught पॉइंट है. x minus x naught plus fy p naught y minus y naught minus z naught z minus z. ये वाला हम लोग लगा सकते हैं. दिस इज x naught y naught z. ठीक है, कर लेंगे इसे. चलिए इसे सॉल्व करेंगे. यू विल सॉल्व इट. Answer will be this, x minus y, this is y,
एक्स माइनस वाई प्लस टू जेड इज इक्वल टू वन, ये आंसर आना चाहिए, चेक कीजिएगा। वन मोर प्रॉब्लम, 17 प्रॉब्लम, फाइंड अ पैरामीट्रिक इक्वेशन Find a parametric equation for the line tangent to the curve of intersection of the surfaces given x cube plus 3x square y square plus y cube plus 4xy minus z square is equal to 0 and x square plus y square plus z square is equal to 11 at the point 1 1 3. Now tell how to do this. Two surfaces are given to you. Second one is a sphere. This is also representing some surface. Then they will be intersecting. You know, whenever two surfaces intersect each other, you will be getting a curve. So the curve aayega, us curve ka टेंजेंट लाइन, व्हाट इज द लाइन टेंजेंट टू दैट कर्व, बताइए कैसे करें। क्वेश्चन किया आपने इस टाइप का, यस क्विक, बताइए। एक प्रॉब्लम की थी हमने, इसमें एक सिलेंडर गिवन था आपको और एक प्लेन गिवन था, इसका जो इंटरसेक्शन आ रहा था इट वाज कमिंग सम एलिप्स था, उसकी आपको टेंजेंट की क्वेश्चन निकालनी थी। यहाँ पर भी सेम प्रॉब्लम है, बस ये एक सरफेस है, कुछ सरफेस होगा, चलो आई एम नॉट I cannot plot it, but I know चलो some surface है सबको, और ये एक आपका surface sphere है, so when they will be intersecting, you will be getting something, है ना, वो तुम निकाल सकते हैं, but that is not required here for solving this problem. So जो intersection आएगा, यहाँ पर तो intersection आपका ellipse आ रहा था, इसका भी intersection आएगा, तो ये जो intersect कर रहे हैं, वो point given आपको, suppose ये point P naught है, तो इस point पर जो intersect कर रहे हैं, यहाँ पर आपको एक question निकाल दी है, tangent line, what is this? टेंजेंट लाइन, व्हाट इज द इक्वेशन ऑफ दिस टेंजेंट लाइन, क्या कर रहा था बताइए सर, इन दोनों का ग्रेडियंट निकाल लेंगे, वो दोनों परपेंडिकुलर, फर्स्ट का ग्रेडियंट निकालेंगे परपेंडिकुलर होगा फर्स्ट सरफेस के, है सेकंड का निकालेंगे सपोज जी है तो वो परपेंडिकुलर होगा आपका किसके, इसके, इसके। अब ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे तो इनका जो क्रॉस होगा, इनका जो क्रॉस प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा, वो इन दोनों के परपेंडिकुलर होगा, और इनके परपेंडिकुलर का मतलब इट विल बी इन द डायरेक्शन ऑफ अ टेंजेंट लाइन, लाइन टेंजेंट है, हां यस सर, ठीक है। तो क्या करना है हमें, सपोज एफ एक्स वाई जेड, अब थ्री है ना, इसको एफ एक्स वाई जेड मान लेते हैं, एक्स क्यूब इक्वल टू जीरो एंड जी एक्स वाई जेड इज व्हाट, दिस इसे सॉल्व करके बताओ भाई, जरा क्लास में जब आप बैठे तो कॉपी पेन लेके बैठा करें अपने साथ में, जस्ट लाइक योर क्लास ऑफलाइन क्लास, जैसे माइनस इलेवन इधर लिख दे रहा हूँ, माइनस इलेवन इज इक्वल टू जीरो, नाउ यू हैव टू फाइंड डेल एफ डेल जी,
टेल मी व्हाट इज डेल एफ, जल्दी से बताइए. बोलिए. अरे डेल एफ, व्हाट इज डेल एफ बता सकते हैं डेल एफ को आराम से. थ्री सर, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स एक्स वाई प्लस फोर वाई. थ्री एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स एक्स वाई प्लस फोर वाई. फोर वाई इंटू आई प्लस, यस सर, प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर वाई प्लस थ्री वाई स्क्वायर प्लस फोर एक्स जे. स्क्वायर वाई प्लस थ्री वाई स्क्वायर प्लस फोर एक्स प्लस फोर एक्स जे और प्लस टू जेड, टू जेड जे के कैप माइनस टू जेड, टू जेड के कैप. चलो हाँ, चलो ये वैल्यू आपको, बट यू हैव टू फाइंड एट द पॉइंट 113 है ना. इसको हम पॉइंट पुट कर देंगे तो वेरी विल पुट पॉइंट, इट विल बी कमिंग 13i प्लस 13j माइनस 6k. ठीक है, दिस इज देयर एज. सिमिलरली यू कैन फाइंड डेल g एट द पॉइंट 113. डेल g आसान है, 2xi प्लस 2yj प्लस 2zk. जब आप पुट करेंगे तो कितना आएगा, 2i प्लस 2j z प्लस 4k. एग्जाम्पल दिया है, कभी आप सोचे कि ये सबने कैसे बना दिया. इट इज नॉट द फिगर ऑफ दिस प्रॉब्लम, आई वॉज जस्ट रिकॉलिंग यू दैट प्रॉब्लम. तो आई मेड इट सर. डेल एफ जो थ्री एक्स स्क्वायर प्लस सिक्स एक्स वाई स्क्वायर ही तो होगा. सिक्स फोर वन, हाँ सिक्स एक्स स्क्वायर. ठीक है कैंसिल हो जाएगा. देखो जब के लोगे तो क्या हुआ, 26 माइनस 26 है ना. यस सर, यू गॉट दिस. सो टेंजेंट लाइन पैरामीट्रिक क्वेश्चन क्या बताई थी, x इज इक्वल टू x नॉट प्लस fx p not t, y is equal to y not, ये x not y not है जो point in, at the point where I am finding this, plus fy p not, so it is minus 90, so minus 6 दीजिए plus किएगा minus 90 t, and z is equal to z not plus fz p not t, so z is equal to 3. It is the equation of a tangent line, parametric short action. It's clear? ये आपकी एक प्रॉब्लम थी, हमने लास्ट टाइम भी करी है, एक सॉल्व प्रॉब्लम. नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, सब टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर 14.7 क्या होगा, कुछ आइडिया है और क्या हम कर सकते हैं डिफरेंशिएशन का यूज करके. दीज आर एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव्स एक्चुअली. और क्या चीज हम निकाल सकते हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज निकाला करते थे आप, फंक्शन ऑफ वन वेरिएबल में डिफरेंशियल मैक्सिमम है. मैक्सिमम ठीक है, मैक्सिमम वी कैन फाइंड द मैक्सिमम मिनिमम ऑफ द फंक्शन. याद है, इफ यू हैव y is equal to fx, तो dy by dx is equal to 0. It gives you stationary points, है ना. इस पॉइंट पे हमारे पास रिजल्ट था कि the maximum minimum will exist at the stationary point.
उस पॉइंट हम चेक करते थे फिर d2y/dx2 पॉजिटिव है नेगेटिव है ना. सो दिस इज आल्सो वन ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव. यू कैन फाइंड द हाईएस्ट पॉइंट ऑफ द फंक्शन, यू कैन फाइंड द लोएस्ट पॉइंट ऑफ द फंक्शन. ठीक. सो हियर वी विल से दैट एक्सट्रीम वैल्यूज, एक्सट्रीम वैल्यू उसी कंसेप्ट को हम एक्सटेंड कर रहे हैं क्योंकि अब आपका फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल्स है. तो फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल्स में भी जो सरफेस मूव करेगा तो इट विल बी रीचिंग एट द हाईएस्ट पॉइंट, इट विल बी रीचिंग एट द लोएस्ट पॉइंट, और सम टाइम इट विल बी हैपनिंग कि एट द सेम पॉइंट यू आर गेटिंग मैक्सिमम एंड यू आर गेटिंग मिनिमम. यहाँ पे क्या होता था उस केस में, उस पॉइंट को क्या बोलते थे, यहाँ पर आपका डी टू वाई बाई डी एक्स टू भी जीरो आ जाता था, याद है, वेयर नीदर मैक्सिमा नॉर मिनिमा पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन, इन्फ्लेक्शन है ना, इन्फ्लेक्शन पॉइंट भी होता था वेयर यू डोंट हैव. जैसे अगर यू हैव दिस, आई थिंक इसे कह सकता हूँ वाई इज इक्वल टू मॉड एक्स है, आई कैन नॉट फाइंड हेयर द डिफ्रेंशिएशन क्योंकि यहाँ पर टू टेंजेंट है ना. सो आई विल से दैट इज अ पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन. I cannot find a differential concept here. I cannot apply dy by dx actually यहाँ पे. So here, however it has the lowest, it has the minimum value. So graphically आप समझ सकते हैं. तो उसी concept को हम यहाँ extend करेंगे अगर, तो I will say it's a saddle point. A point is a saddle point where the function नीदर मैक्सिमा नॉर मिनिमा, उसको हम सैडल पॉइंट बोलते हैं. सैडल वर्ड कभी सुना है आपने, सैडल? नो सर. हॉर्स राइडिंग कभी हॉर्स राइडिंग करी है? हॉर्स राइडिंग नो सर नहीं करी सर. हॉर्स के ऊपर जो सीट रखी होती है सर, हाँ, जो हॉर्स के ऊपर सीट रखी होती है देखा होगा कि लेदर की सीट होती है इस तरीके से है ना, वो हॉर्स के ऊपर होती है उसको हम वो ही सैडल पॉइंट होता है. वो इस तरीके से आ रही होती है ऐसे, ये अगर मैं इसको सपोज कर लूँ थोड़ी देर के लिए कि उसकी बैक है हॉर्स की है ना, ऐसे तरीके से तो होता है, इस पर आप बैठे होते हैं या आगे हॉर्स खड़ा है आपका सपोज, तो ये जो सीट पड़ी होती है सैडल, ये सैडल होता है. तो सैडल पॉइंट क्यों बोला, अगर आप ये सपोज इस तरीके से पड़ी हुई है तो अगर आप इसकी यहाँ नेक से आएंगे तो आपको लगेगा कि यहाँ पर आपका कर्व क्या हो रहा है, मिनिमम. लेकिन अगर इसकी यहाँ से जाएंगे बैक जहाँ से तो क्या लगेगा, मैक्सिमम. तो ये पॉइंट क्या लग रहा होगा आपको, इफ़ यू आर कमिंग इन दिस वे इट इज लाइक पॉइंट ऑफ मिनिमा, लेकिन इफ़ यू आर मूविंग फ्रॉम दिस टू दिस जो आप पैर डाल के बैठते हैं ना, इट विल लुक लाइक पॉइंट ऑफ मैक्सिमा. तो दिस पॉइंट विल बी पॉइंट ऑफ मिनिमा आल्सो मैक्सिमा आल्सो, सो दैट इज पॉइंट अ सैडल पॉइंट. You will not reach any reason, any conclusion. इससे saddle point बोलते हैं. ठीक है, अभी हम definition define करेंगे mathematically. ये तो मैं आपको बता रहा हूँ कि how to check, what are the mathematical conditions to find that a point is point of maxima, point of minima और saddle point. जैसे यहाँ condition होती थी आपकी कि अगर आपके पास dy by dx zero आ गया तो ये आपके stationary points है, फिर हम क्या करते थे d2y by dx निकालते थे. If it is greater than zero, then point of minima. And if it is less than zero, then point of maxima. ये था या उल्टा था? Derivative, second derivative. सर यही था. सर यही था. और अगर is equal to zero है तो inflection है ना? D two by dx zero. Zero आ गया तो point of inflection है ना? और यू कैन से टेस्ट फेल्स. यहाँ पर फिर हमें कुछ और तरीके से चेक करना पड़ता था बाय सीइंग द नेचर ऑफ द फंक्शन या बाय प्लॉटिंग द ग्राफ ऑफ द फंक्शन. इस टेस्ट से नहीं निकाल सकते थे. सो हियर आई विल डू ऑल दीज थिंग्स फॉर फंक्शन ऑफ टू वेरिएबल्स. तो फंक्शन विल बी अटेंडिंग इट्स मैक्सिमम वैल्यूज, एक्सट्रीम वैल्यूज ऑन द क्लोज एंड बाउंडेड डोमेन्स. And function of two variable can assure that it will have point of maxima minima
बट फॉर दैट वी विल बी अप्लाइंग वन टेस्ट. सो फर्स्टली द फॉर्मल डेफिनेशन. Formal definition I can write for extreme values. Suppose let fxy be defined on a region R containing the point A comma B. देखो जब भी when you will be checking your maximum minima, you will having a point. उस point पे हम check करते हैं कि ये point of maxima है या point of minima है ना. क्योंकि जो highest value मिलेगी आपको या जो lowest value मिलेगी वो हमेशा कहाँ मिलेगी, किसी point पे जाके. कोई function जा रहा है इस तरीके से, ऐसे rise करा फिर चला गया है ना, ये ऐसे rise किया फिर तो point, कुछ point होगा जहाँ पर उसकी maximum value मिल जाएगी. ऐसे मिनिमम भी मिल रहा होगा, ये अगर इस तरीके से जा रहा है और ये यू नीचे चला गया और फिर इट इज लाइक दिस, तो ग्राफ है फंक्शन का. तो यू कैन सी कि ये मिनिमम इस पॉइंट पे मिनिमम है ना. तो व्हाट वी से इट मींस व्हाट, कि यू में हैव सो मैनी लोकल मैक्सिमा. इसे हम क्या बोलेंगे, अगर कोई ये यहाँ लोकल, क्योंकि ये लोकली सिर्फ इस जगह पर मैक्सिमम है ना. ये यहाँ पर इट इज लोकल मैक्सिमा, इट इज लोकल मैक्सिमा. आई विल नॉट से दैट इट इज द हाईएस्ट वैल्यू ऑफ द फंक्शन. हाईएस्ट वैल्यू क्या होगी, इन सारे लोकल्स में जो हाईएस्ट होगा, जो सारे लोकल से भी मैक्सिमम होगा वो हाईएस्ट हो जाएगा, एब्सोल्यूट मैक्सिमा बोलेंगे उसको. लेकिन इट इज द लोकल मैक्सिमा, इट इज लोकल मिनिमा, दिस इज लोकल मैक्सिमा. लोकल क्यों कह रहे हैं, क्योंकि अपने एरिया में है बस, ये लोकल मैक्सिमा है इसका. ये क्या है, लोकल मिनिमा. पूरे फंक्शन के लिए हम नहीं कह सकते, उसके लिए क्या चेक करेंगे कि द हाईएस्ट लोकल मैक्सिमम जो होगा उनमें से, वो लोकल वो आपका एब्सोल्यूट मैक्सिमम हो जाएगा. तो आप फंक्शन एफ एक्स वाई डिफाइंड इट्स कॉल्ड दिस. अभी टाइम कम है तो इस कंसेप्ट को मैं नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करूंगा आपके, ठीक है, कि हाउ टू फाइंड लोकल मैक्सिमा मिनिमा एंड हाउ टू फाइंड एब्सोल्यूट मैक्सिमा मिनिमा. एंड वी विल से दैट वन डेरिवेटिव टेस्ट इज आल्सो देयर for finding these.